एक शहर में एक तोता पत्रकार था जो हमेशा लाल रंग की छोटी प्रेस टोपी पहनकर उड़ता उड़ता खबरें इकट्ठा करता था। एक दिन उसे पता चला कि पार्क में एक बोलने वाला पत्थर मिला है। तोता तुरंत कैमरा लेकर पहुंचा, लेकिन पत्थर सिर्फ 2 शब्द बोलता था, नहीं बताऊंगा। तोते ने लाख कोशिश की, माइक पकड़ा, फोटो ली, मजाक किया, लेकिन पत्थर कुछ भी नहीं बताता। तभी बच्चों का एक झुंड हंसते हुए आया और बोला, ये हमारा प्रैंक स्टोन है, रिकॉर्डिंग वाला खिलौना। तोता शर्म से हंस पड़ा और अपनी प्रेस टोपी उतारकर बोला, ब्रेकिंग न्यूज़, मैं भी आज प्रैंक का शिकार। सब हंस पड़े और पार्क में दिन हंसी मजाक के साथ बीत गया।